गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज हम बात करेंगे कोल्ड कफ एंड कोल्ड फीट के बारे में। देखिए, सर्दी का मौसम है, बहुत ज़्यादा खांसी जुकाम और ठंडे पैर की बड़ी ज़बरदस्त प्रॉब्लम रहती है लोगों को। तो हमें ये नहीं पता कि हम उसको कैसे सॉल्व करें। हम सिर्फ ये करते हैं कि या तो गरम गरम चाय पीते रहते हैं दिन में 3 4 5 6 बार, या फिर हम एलोपैथी मेडिसिन खाते हैं कि हमारा कोल्ड ठीक हो जाए या हमारा कफ ठीक हो जाए। तो in a way what we do is we just suppress the diseases. We don't make sure that we cure the disease. Today we are going to learn how do we cure the disease instead of suppressing it. क्योंकि जनरली होता क्या है, जब आप डिजीज को सप्रेस कर देते हैं देन इट कम्स आउट इन अ मोर वर्स फॉर्म रादर देन इट गेट्स क्योर्ड। सो देखिए, कफ और कोल्ड के रीजंस क्या हैं, पहले ये समझ लेते हैं। कफ जो है, सबसे पहले कोल्ड के रीजन समझते हैं। कोल्ड का मतलब जो हम समझते हैं वो है ठंड लगना। इट इज़ अ काइंड ऑफ वायरल इन्फेक्शन जो नोज और थ्रोट में होता है। जनरली ह्यूमन राइनो वायरस, कोरोना वायरस, पैरा इन्फ्लुएंजा वायरस, एडिनो वायरस, देयर आर मेनी काइंड ऑफ वायरसेस। लेकिन चेंज ऑफ वेदर की वजह से भी कोल्ड होता है। इट कैन बी कम्युनिकेटेड फ्रॉम वन पर्सन टू दी अनदर पर्सन। हमने देखा है ना, बहुत से लोग जिन्हें कभी खांसी जुकाम नहीं होता और बहुत से लोग जिन्हें हमेशा खांसी जुकाम रहता है। देन इट इज ऑल बिकॉज ऑफ द लो इम्यूनिटी दैट वी हैव। देन इट इज ऑल ऑल्सो बिकॉज ऑफ द पुअर लाइफ स्टाइल दैट वी फॉलो एंड लॉट ऑफ इरिटेंट्स। जैसे घर में कभी दीमक मारने की दवाई डली है तो हमें कोल्ड हो जाता है। कभी अगर कुछ लोगों ने गर्म कपड़े निकाले हैं तो उसकी डस्ट से हमें कोल्ड हो जाता है। बहुत बार घर में वाइट वॉश हो रहा है तो हमें कोल्ड हो जाता है। तो द सिम्टम्स आर नॉन स्टॉप स्नीजिंग। हम 10 बार, 15 बार, 20 बार, 25 बार छींकते रहते हैं। देन वी हैव रनिंग नोज ऑल्सो, जिसमें नोज से लिक्विड बहता रहता है। एंड देन द स्क्रैची थ्रॉट वी हैव कि बहुत काइंड ऑफ एक इरिटेशन हमें हो जाती है ना। कोल्ड से होने वाली कॉम्प्लिकेशंस क्या होती हैं? वी गेट ईयर इन्फेक्शन। अगर कोल्ड जल्दी से ठीक नहीं होता है तो यहाँ पर अंदर येलो कलर का थिक हार्ड म्यूकस एक्यूमुलेट हो जाता है, जिसकी वजह से जब आप उसको स्नीज आउट करते हैं ऐसे करके उसको निकालने की कोशिश करते हैं तो यू गेट अ काइंड ऑफ ईयर इन्फेक्शन। इट ऑल्सो रिजल्ट्स टू साइनसाइटिस, क्योंकि कोल्ड ठीक होने का जनरल जो टाइम है वो है 4 to 5 days। लेकिन अगर ये 3 to 4 weeks तक ठीक नहीं होता है देन इट लीड्स टू साइनसाइटिस, जिसमें हमारी जो साइनस ग्लैंड्स है उसकी इन्फ्लेमेशन, उसकी लाइनिंग इन्फ्लेमेटेड हो जाती है। Then you have asthma. Asthma also starts because जब कोल्ड बहुत ज़्यादा जम जाता है, म्यूकस यहाँ पर थिक हो जाता है बहुत ज़्यादा, तो आपको ब्रेथलेसनेस होना स्टार्ट हो जाती है एंड इट लीड्स टू लिटिल ऑफ अस्थमा। एंड देन चेस्ट इन्फेक्शन ऑल्सो, इट लीड्स टू द चेस्ट इन्फेक्शन, जिस जो निमोनिया है, ब्रोंकाइटिस है, इट लीड्स टू लॉट ऑफ थिंग्स। नाउ नेचुरोपैथी में जो सॉल्यूशंस हैं, विल टॉक अबाउट इट वंस वी डिस्कस द कोल्ड कफ ऑल्सो। कफ भी हम डिस्कस करते हैं। कफ का मतलब है खांसी। जनरली इट इज अ कॉमन रिफ्लक्स दैट क्लियर्स आउट अ थ्रॉट ऑफ म्यूकस और द फॉरेन इरिटेंट्स। नाउ जब ये बहुत फ्रिक्वेंट हो जाता है, जैसे जनरली हमारे थ्रॉट में कोई इन्फेक्शन है, हम ऐसे करते हैं, बट व्हेन वी कीप ऑन डूइंग इट अगेन देन इट लीड्स टू कफ, इट बिकम्स अ कफ। इट इज बेसिकली अ कॉमन रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन एंड इट जनरली टेक्स 7 to 10 days टू क्योर। अब देखिए, कोल्ड एंड कफ इज इंटर रिलेटेड, क्योंकि अगर आपने कोल्ड को सप्रेस कर दिया है कोई ना कोई मेडिसिन खाकर या कोई ना कोई तरीके से, देन इट लीड्स टू कफ। क्योंकि जब जनरली व्हाट वी से इज कोल्ड कफ एंड फीवर दे आर द फ्रेंड्स, कि जब हमारी बॉडी में हम बहुत ज्यादा इनडिसिप्लिन हो जाते हैं, वी फॉलो अ वेरी बैड शेड्यूल, तो हमारी बॉडी में ये प्रॉब्लम्स आती हैं एंड वी जनरली कॉल देम आवर फ्रेंड्स। क्योंकि जब कोल्ड कफ वॉमिटिंग और फीवर होता है तो हमारी बॉडी से टॉक्सिसिटी बाहर निकल जाती है। तो जो टॉक्सिसिटी बाहर निकलना चाहती है, अगर हम उसको निकलने नहीं देंगे तो वो हमारी बॉडी में अक्यूमुलेटेड रह जाती है। इसलिए जब भी कोल्ड कफ है, आपको म्यूकस है, म्यूकस आ रहा है या कुछ भी है, लेट इट कम आउट ऑफ द बॉडी, डोंट सप्रेस इट। Now the reasons are viruses like influenza, like virus, cold and cough. It is the reason क्योंकि जब जुकाम बिखर जाता है तो खांसी में बदल जाता है। Cough can be also due to a lot of allergies,
जैसा हमने कहा, जिसमें हमारी लंग्स जो है वो ओवर रिएक्ट करती हैं। बहुत बार अस्थमा की वजह से भी कफ होता है, व्हेन यू फील ब्रेथलेसनेस और आपको लगता है कुछ अटक गया है, यू जस्ट काइंड ऑफ फील लाइक कफिंग। बहुत से लोग जिन्हें गर्ड की प्रॉब्लम है, लॉट ऑफ एसिड रिफ्लक्स when they take food, तो एसिड वापस से ऊपर आने की कोशिश करता है, इट कम्स टू द थ्रोट, तो आपको लगता है या कफिंग और गले में कुछ आ रहा है या फिर आपको ऐसा लगता है कि कुछ खट्टा खट्टा बहुत ही मुंह में आ रहा है। देन bronchitis also leads to cough. Now reasons of cough could be many. It could be laryngitis, it could be pulmonary embolism, it could be sarcoidosis, it could be tuberculosis, it could be laryngitis, it could be emphysema. Now, cough can be of two types, cold cough and wet cough. हमें पता है कोल्ड कफ जो होती है वेट कफ एंड ड्राई कफ। वेट कफ जो होती है उसमें जब जुकाम जो है व्हेन द कोल्ड कन्वर्ट्स इनटू कफ, जब जुकाम खांसी में बदल जाता है, देन वी हैव वेट कफ, जिसमें व्हेन वी when we do like this, then we have sputum come in the mouth, या म्यूकस हमारे माउथ में आता है और हम उसको थ्रो आउट कर देते हैं, स्पिट आउट कर देते हैं, या नोज से हम भी जस्ट ब्लो इट आउट। लेकिन और वेट कफ में जनरली क्या होता है कि हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम से म्यूकस बाहर आने की कोशिश करता है, और इफ इट इज अक्यूट देन जनरली इट क्योर्स इन 3 weeks, 2 to 3 weeks, एंड इफ इट इज chronic देन वो 8 to 9 weeks में भी ठीक नहीं होता है। एंड देन इफ वी टॉक अबाउट द ड्राई कफ डजंट ब्रेक म्यूकस अप, उसमें म्यूकस अप नहीं होता है, ऐसा लगता है छाती और हमारा थ्रोट जो है वो बज रहा है। I mean it's just bloating, I mean it's just kind of tickling, and थ्रोट जो है वो थ्रोट में ट्रिगरिंग कफ रिफ्लेक्स होता है, और इट कैन बी ड्यू टू हाई कफ्स एट द बैक। नाउ जनरली इट इज़ वेरी डिफिकल्ट टू मैनेज, क्योंकि इसमें रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में इन्फ्लामेशन भी हो जाती है और इरिटेशन भी हो जाती है, क्योंकि कोई म्यूकस नहीं बचता है। तो जो ड्राई कफ है इट यूजुअली अकर्स इन द अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट, और जो वेट कफ है इट यूजुअली अकर्स इन द लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट। नाउ let us discuss about the wonderful nature cure ways, wonderful home remedies to cure it. सबसे पहले तो देखिए, ये समझिए कि हो सकता है मुझे बहुत जल्दी कोल्ड और कफ हो रहा है, लेकिन मेरे आसपास जो फ्रेंड्स हैं कोई और है उन्हें नहीं होता है, तो कोल्ड एंड कफ की जो होम रेमेडीज मैं डिस्कस कर रही हूँ, उसके अलावा देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स दैट वी हैव टू फॉलो इन ऑर्डर टू गेट एब्सोल्युटली हेल्दी। नाउ the treatment for cold and cough is number one, you have to sip, number one you have to gargle with the saline water. जो salt होता है वो हमारी mucus को dissolve कर देता है, loosen up कर देता है, जिसकी वजह से वो बहुत जल्दी बाहर आ जाता है। You can add pinch of haldi to it also, that does wonders. नंबर 2, मुलेठी। अगर आपको बहुत ज्यादा कफ है तो मुलेठी आप मुंह में रखिए, उसको चबाइए, धीरे धीरे चू करिए, और उसका पानी धीरे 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 आपके अंदर जाएगा, और इट विल गिव रिलीफ टू द थ्रोट लाइनिंग। Then the third one is pan, tulsi, dry ginger and black pepper. Dry ginger is an anti-inflammatory, it has anti-inflammatory properties, plus it acts as wonders for throat. Secondly, ginger has a substance called gingerol that prevents further inflammation. Apart from this, tulsi and pan, it boosts the immunity and production of antibodies in the body. Thirdly, black pepper is a strong anti-inflammatory agent. So when you boil pan, tulsi, dry ginger and black pepper and add honey or jaggery to it and then drink, it gives you wonders. It does wonderful results for in the cough and cold both. The another thing is, if you take fresh ginger juice, you add haldi to it and then you mix it with honey and then sip it, then drink it very slowly, that it affects your throat, it doesn't affect your throat, then it does wonderful effects, because honey has a soothing effect on the throat and haldi is an immunity booster. It gives you wonderful results. The another home remedy is जैगरी, जो लड्डू आजकल बहुत अच्छा मौसम है,
गुड़ खाने का, तो गुड़ है उसमें सौंठ डालिए, थोड़ी सी हल्दी डालिए और उसके लड्डू बनाइए। जिसको भी ड्राई कफ है, स्पेशली फॉर द ड्राई कफ, जस्ट कीप इट इन द माउथ और उसको धीरे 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 च्यू कीजिए ताकि उसका रस जो है आपके गले में जाए। उससे ड्राई कफ में बहुत अच्छा सा रिलैक्स मिलता है। It simply, soothes your throat lining. Then warm water after every hour. जब भी ड्राई कफ या कोल्ड है, आप गर्म पानी धीरे धीरे सिप सिप करके थोड़ी थोड़ी टाइम बाद लीजिए। इट लूजन्स द म्यूकस एंड इट टेक्स इट आउट फ्रॉम द एक्सक्रीटरी अदर एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स ऑफ द बॉडी। आपको इन सब चीज़ों में से जो आपको सूट करता है वो कीजिए। उसके अलावा देखिए, जैसा हमने कहा कि और लोगों को क्यों जल्दी खांसी जुकाम होता है, आपको क्यों नहीं होता, बिकॉज दे लीड अ वेरी डिसिप्लिन लाइफ एंड यू डू नॉट लीड अ डिसिप्लिन लाइफ में डिसिप्लिन बहुत ज़रूरी है। सर्दियां हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम फ्रूट्स नहीं खाएंगे, वेजिटेबल्स नहीं खाएंगे। खूब सारे रॉ वेजीज खाइए, फ्रूट्स खाइए, नट्स खाइए, खजूर है, तिल है, गुड़ है, शक्कर है, बहुत सारा लीजिए। ड्रिंक एम्पल अमाउंट ऑफ वाटर। थोड़ा सा कोशिश कीजिए कि गर्म से एकदम से ठंडे में ना जाए, ठंडे से एकदम से गर्म में ना जाए। जस्ट टेक केयर ऑफ ऑल दिस थिंग्स। थर्डली, यू हैव टू रिमेंबर दैट कि आप कॉन्स्टिपेटेड नहीं हो। सुबह जल्दी उठिए, खूब सारा पानी पीजिए, just cleanse your bowels and then go out for a walk. This is an important schedule that people do. Another thing that we want to discuss is the cold feet. जिन लोगों के पैर रजाई में घुस के भी ठंडे ही रहते हैं, सॉक्स पहन के भी ठंडे ही रहते हैं, ऐसे लोगों को इधर हाइपोथायरॉयडिज्म है या आयरन की डेफिशिएंसी है या अनीमिया है, या ऐसे लोगों को एक हमारे फीट में नर्व होती है विच वी कॉल रेनॉल्ड्स नर्व, जो वीक होती है, जिसकी वजह से ऐसे लोगों को पैर हमेशा ठंडे रहते हैं। तो द वेरी वंडरफुल वे ऑफ नेचर क्योर इज ठंडे गर्म पानी से तलवों की मालिश की, गर्म तेल से तलवों की मालिश कीजिए। नंबर 2, गर्म पानी में पैर रखिए एप्सम सॉल्ट डाल के 10 से 15 मिनट रोज सोने से पहले। एप्सम सॉल्ट में मैग्नीशियम और सल्फर के क्रिस्टल्स हैं, दैट गिव्स यू वंडरफुल इफेक्ट। नंबर 3, ईट लॉट ऑफ आयरन रिच फूड जिसमें अंजीर है, खजूर है, मुनक्का है, बादाम है, बीटरूट है, आंवला है। eat completely nutritious food and follow a wonderful lifestyle. इसमें अगर आपको इनमें से कोई भी प्रॉब्लम नहीं है तो डायबिटीज इज ऑल्सो द रीजन फॉर कोल्ड फीट। एक चीज और कर सकते हैं, अपनी सॉक्स में प्याज अनियन के स्लाइसेस काट कर रखिए, 10 to 12 डेज रेगुलर रखिए, रात को रख के सोइए और सुबह उसको निकाल कर पैर धो लीजिए। इट ऑल्सो विल हेल्प यू इन रिलीविंग इट फ्रॉम दी the problem of cold feet. I hope the video you have liked the video, and please follow all these things ताकि आप सर्दी जुकाम और ठंडे पाँव से बचे रहें। Thank you so very much.